दोस्तों ऐसे ही और अमेजिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। अगर कोई इंसान गलती से ब्लैक होल में चला जाए तो उसका वापस आना लगभग इम्पॉसिबल है, लेकिन अगर कोई सच में ब्लैक होल में जाकर वापस आ जाए, आइए ब्लैक होल की थ्योरी को थोड़ा डीप में समझते हैं। कोई इंसान अगर ब्लैक होल में जाकर पृथ्वी पर वापस आता है तो वो अपने समय से करोड़ों साल बाद की पृथ्वी देखेगा। अब ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जब आप ब्लैक होल में गए थे तब आपके लिए समय एकदम से रुक गया था, क्योंकि ग्रेविटी समय को प्रभावित करती है। जिस जगह की जितनी अधिक ग्रेविटी होगी वहाँ समय उतना ही स्लो चलेगा। यानी कि अब भले ही ब्लैक होल में कुछ सेकंड के लिए गए हों, लेकिन तब तक पृथ्वी पर करोड़ों साल बीत गए होंगे। दोस्तों ऐसे ही और अमेजिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए।